सो हेलो एवरीवन, वंस अगेन वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल गाइस। ऐसा आप स्टूडियो जीरो कैसे हो? उम्मीद आप सभी लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो गाइस, हमारा आगे देख सकते हो यहाँ पर हमारा आज NS200 है, BS4 मॉडल, और ये एक्रा को बिग के साथ है। और इसको मैं आज हल्का सा राइड करूँगा, ठीक है। कैसा फील होता है आप लोग चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। और आप लोग को इसका साउंड सुना देता, ठीक है। अभी देखो इधर का सीन क्या खतरनाक है, देखो आप लोगों को मैं हल्का सा एक राइड करके दिखा देता हूँ, ठीक है, कैसा साउंड आता है। ये देखो गाइस, बहुत ही खतरनाक गाइस, खतरनाक खतरनाक। थोड़ा सा इसको मिला देता हूँ, ठीक है। अभी जाता हो गाइस, ठीक है। ओ भाई साहब, क्या बवाल है गाइस। थोड़ा सा इधर स्लो चलाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इधर होता है ना गाइस, गाँव है हमारा, थोड़ा सा स्लो चलाना पड़ेगा। आप लोग साउंड इंजॉय करना, ठीक है। ओ भाई, क्या बवाल है गाइस, बवाल। सो गाइस, आप लोगों को कैसा लगा ब्लॉग, ठीक है। आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म कर दे और आप लोगों को मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के ऊपर। बाय बाय। आप लोगों का साउंड कैसा लगा कमेंट करके बता रहे, ठीक है। बाय बाय।